always go to Archana Ji's programs when she's in Mumbai. I really like her style. She's fantastic, she's innovative, and she's so rooted out there. She's absolutely like a root of our heritage, and I'm proud to always go and watch her perform anywhere, and definitely Guru Vandana is today. It's blessings of her mother that she's here, and this little kid, the way he's playing, I really like you. Keep it up, my dear. And thank you, Archana Ji, for pleasure. Calling me love. Thank you for coming over. Bas gaye. Bol ke, bolla, Archana bhai, bola. क्या विचार है दादा और कितना आपने कितना एंजॉय किया और आप कितना सब ऑडियंस स्टैंडिंग ओवेशन सब खड़े हो गए इतना लोगों ने लोग रिलेट कर रहे थे पूरे परफॉर्मेंस अर्चना जी से आपको आप कितना आपने कितना रिलेट जिस तरह से परफॉर्म देखो बड़े दिल से काम हो रहा है दिल पे लगता है ऑटोमेटिकली रिएक्शन अच्छा होगा खून बढ़ रहा है अच्छा म्यूजिक सुनने मिल रहा है अच्छा नृत्य देखने मिल रहा है अच्छी कहानी देखने का मौका मिल रहा है और एक एक अपना जैसे हम ग्रेट ग्रैंड फादर की इज्जत करते ग्रेट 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 ग्रैंड फादर की परदादाओं की इज्जत करते उसी तरह से ये जिस कथक जो एक हमारे हिंदुस्तान का डांस कल्चरल डांस हेरिटेज डांस है उसको इतनी आगे ले जा रही हैं आज से नहीं यहाँ से US तक ले चले वहाँ जाकर खेल रही आई थिंक इट्स ग्रेट एंड शी इज़ वन ऑफ दोज मोस्ट रूटेड एंड मोस्ट डिसिप्लिनड और बहुत मतलब सॉलिड है बॉस आई लाइक हिम पुरस्कार चालू कर रही है इस साल से इस बारे में क्या कहना चाहेंगे बहुत अच्छी बात है ब्रो होना चाहिए अच्छे बच्चों को अगर आगे बढ़ाने के लिए ये प्लेटफॉर्म है बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट अर्चना जी आई थिंक इट विल बी अ प्लेजर टू सी यू एवरी 3 मंथ्स नाउ इंस्टेड ऑफ 1 ईयर ओके अर्चना जी हाउ हैप्पी यू आर दादा इज हियर यू नो इज सपोर्टिंग यू एंड ही ऑलवेज देयर फॉर यू लेट मी टेल यू वी हैव वर्क टुगेदर इन मैरिड टू अमेरिका and it's a very old association when first time he saw me my performance we met in the consulate and it's not as if he came just for the guru vandana even my mom was sick and was having bypass surgery he had came all the way to see her at Asian Heart Hospital he was there when she passed away so it's like he has become a family now it's not like a formal just artist relationship it's like a family Tell I mean about guru vandana and, yes. and about guru vandana is also performing yes guru vandana basically the thought in my mind was it's like a dual relationship like we all saw Dangal was a huge hit and Dangal was a kind of a movie which spoke about the parent child and the same dual relationship of parent child and guru shishya and I could relate with everything that was shown in Dangal that when a parent is the guru also how he can be really ruthless with his child as a disciple because he puts the most strongest and most strict yardstick to his own blood because he wants the best to come out of it and that's exactly what I have lived all my life and experienced all my life and losing your mom and your guru is a huge void and I said to my students that I had lost my dad in 2005 when he was in US and now in 2016 I lost my mom to maine unko kaha ki jhuk ke pranam kisko kare ki jhuk ke pranam karne ke pair hi khatam ho gaye aur tabhi ye soch man mein aayi ki meri maa she gave 50 years of her life in teaching half a century So I wanted to find out such gurus that who have worked equal or maybe more than her, but still not known. There are many other contemporaries who are well recognized in the government channel at various levels. But there are people who have given all their life to the various art forms, but still they are not acknowledged or not even known to people. And that's why the first name that came to my head was Dharamshibhai Shaha. जो भावनगर से हैं एंड ही इज़ 98 ईयर ओल्ड एंड सी नोबडी नोज हिम एंड लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स एक्नॉलेज्ड हिम एज द लॉन्गेस्ट लिविंग गुरु एंड जब उनके बारे में सोचा था आई वाजंट इवन श्योर दैट व्हाट इज़ हिज हेल्थ कंडीशन इज ही इन अ पोजिशन टू ट्रैवल आई हैड मेंटली प्रिपेयर्ड माइसेल्फ टू गो टू भावनगर एंड ऑनर हिम बट टचवुड ही इज़ हेल एंड हार्टी टिकिंग वेरी वेल स्टिल क्लास में जाके सिखाते हैं सो दैट आई कुडंट बी मोर हैप्पी देन दैट एंड आई कॉन्टैक्टेड हिम एंड ही इज़ वेरी मच हियर इन द ऑडिटोरियम राइट नाउ सिटिंग एंड एन्जॉइंग ऑल दिस एंड सेकेंड हाफ वी विल कॉल हिम अपॉन द स्टेज एंड इसीलिए मेरी माँ की याद में ये गुरु आशा जोगलेकर स्मृति गुरु गौरव पुरस्कार है एक शिष्य का एक छोटा सा योगदान गुरु शिष्य के नाते की तरफ है ओके ध्रुव आपने कितना एंजॉय किया और आपने आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा दादा को भी बहुत पसंद आया आपका परफॉर्मेंस या इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस फॉर माय ग्रैंडमॉम एंड एवरीवन एल्स हियर टू प्ले एंड परफॉर्म
with Arya and with all the other great musicians. It was a great, very inspiring. Okay, Dada, जैसा अर्चना जी ने कहा कि bypass surgery की और उनकी तबीयत ठीक नहीं तब भी आप मौजूद हैं और हम सब जानते हैं आप हमेशा खड़े रहते हैं चाहे वो मीडिया के लोग हों चाहे वो इंडस्ट्री के लोग हों ये how do you see your journey of yours you know people always you know you are always mentioned for the good thing you know obviously bro मतलब सीधी ये बात है ना बाबा कोई अच्छा होता है तो जाके खड़े रहना अपना फर्ज बनता है कोई अच्छी चीज को आगे करना अपना फर्ज बनता है अगर मेरे से होता है तो मगर मुझे बुलाते हैं मेरी इज्जत करते हैं मेरे को लगता है कि मेरा दिमाग खुल रहा है क्योंकि अपन तो बंदर है अदरक का स्वाद कम जानता है मगर अर्चना जी के साथ रह के उनको सोच के उनको समझ के ये सब समझ में आता है बॉस कि क्या है अपने हेरिटेज अपना कल्चर क्या है अपना रूट क्या है बाबा सब बच्चों को मालूम पड़ना चाहिए डालिंग और जो आज आया है जिनका पुरस्कार हो रहा था रमसी जी का क्या बात है बॉस क्या क्या सीख कर आए हैं और कहाँ से आए हैं उसकी इज्जत करो उनसे इंटरव्यू लो उनका भी बात करो और आप लोग आए आप लोग अच्छे अच्छे कामों को आगे बढ़ाओ आओ बॉस एक फोटो ले लो ओके दादा दादा प्रभास पुराना चावल दादा प्रभास के साथ फिल्म कर रहे हैं मेन विलन में दादा जगू दादा नहीं मेन विलन में नहीं कुछ नहीं है अच्छा रोल है अच्छा स्ट्रांग कैरेक्टर है वो क्या बोलते हो टेबल का चार टांग होता है एक टांग निकाल दिया तो टेबल गिर जाता है ना तो मैं एक टांग हूँ चल एंजॉय कर